Good morning, all of you. Good morning, ma'am. My name is Afreen, and this is your computer class. So, first of all, we know what is the computer. And today, we will learn about what is computer, its uses, and the parts of computer. First of all, we know what is computer. Okay, class? What is computer? Let's see. What is this? Computer. What is computer? See. What is computer? Computer is an electronic machine which is there takes information as input and provides output. Nowadays, computer is very, very useful and very useful and important machine in our life nowadays. Everywhere it used everywhere. Computer takes information as input and process and provides output. It is the full form of computer. Computer stands for C class. C stand for common, O stand for operating, L stand for machine, P stand for purposely, U stand for used for, T stand for technology, E stand for educational, and I stand for research. So it is the full form of a computer. Computer is a word and it is the full form of computer. Common operating machine, purposely used for technology, educational, research. जिसका यूज हम कहाँ कहाँ पर करते हैं, एजुकेशनल फील्ड में करते हैं, मेडिकल फील्ड में करते हैं, रिसर्च फील्ड में, एज साइंस फील्ड. एंड इट इज द डेफिनेशन ऑफ कंप्यूटर. सो व्हाट इज दिस क्लास? इट इज द डेफिनेशन ऑफ कंप्यूटर. कंप्यूटर इज एन कैलकुलेटिंग एंड इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस that accept data and instruction as input. As you know, मैंने भी बोला ना कि हम as information computer को क्या देते हैं, input देते हैं, and uses the instruction to process. और computer में क्या instruction used होता है, process चलता है, and transform data into information. और ये हमें output देता है, transform data as output. Okay, class? Yes. Clear it now? Yes. What is computer and definition of computer? Next. Uses of computer. Computer ka use hum kaise kar sakte hain? How to use the computer? Computer needs electricity to work. Jab computer work karta hai, to isse kis cheez ki need hoti hai? Electricity. As a machine, as fan, fan lights, these are machine na? Yes, इन सबको use, इन सबको work करने के लिए electricity important होती है. As computer is a machine, so when it works, it uses the electricity. A computer needs electricity to work. These are some things we can do on computer. हम कंप्यूटर पर ये वर्क कर सकते हैं, एज लिसनिंग टू म्यूजिक. हम म्यूजिक सुन सकते हैं, ड्रो एंड क्लर पिक्चर्स. हम पिक्चर्स भी बना सकते हैं एंड उनमें क्लर भी ड्रो कर सकते हैं. टाइप लेटर्स, हम उस पर टाइपिंग कर सकते हैं. ऐसे में कोई एप्लीकेशन लेटर लिखना है तो हम किसके थ्रू कर सकते हैं, ये कंप्यूटर के थ्रू कर सकते हैं. एंड प्ले गेम्स, ऑल ऑफ दिस. इसके अलावा भी बहुत सी चीजें हम कंप्यूटर पर कर सकते हैं. नेक्स्ट, वेयर वी कैन
यूज कंप्यूटर, हम कंप्यूटर का यूज कहाँ कहाँ कर सकते हैं? सी क्लास, पीपल कैन यूज कंप्यूटर, पीपल कंप्यूटर का यूज कहाँ कहाँ, हम इंसान पीपल कहाँ कहाँ कंप्यूटर का यूज कर रहे हैं, इसमें आपको ये देखना है। इन एन ऑफिस कहाँ पे कर सकते हैं? इन एन ऑफिस में कर सकते हैं। एट स्कूल, आपके स्कूल में कंप्यूटर है ना, कंप्यूटर लैब है, तो स्कूल में भी कंप्यूटर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट, एट होम, हम अपने घर में भी कंप्यूटर का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट, इन अ पब्लिक स्पेस, बैंकिंग, पब्लिक स्पेस बैंक में कर सकते हैं। एंड अदर मार्केटिंग, मार्केट में देखा है आपने, शॉप्स पर भी कंप्यूटर रखे होते हैं ना, पब्लिक स्पेस उन्हीं सबको बोलते हैं, एस मार्केट, शॉप्स, बैंक, इन सब में हम कंप्यूटर का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लास, कंप्यूटर पार्ट क्लास, व्हाट इज दिस? कंप्यूटर पार्ट्स, दिस आर द पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर। मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट ऑफ कंप्यूटर इज मॉनिटर। मॉनिटर, मॉनिटर लुक्स लाइक, किसके जैसा दिखता है मॉनिटर? टीवी जैसा दिखता है। किसके जैसा दिखता है? टीवी। इट लुक्स लाइक टेलीविजन स्क्रीन, जैसे हमारे घर पे टीवी होते हैं, एलईडी होती है, एस इट लुक्स लाइक टीवी। मॉनिटर इज द मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट ऑफ कंप्यूटर। एंड इट इज सीपीयू, इट इज सीपीयू, सीपीयू इज द ब्रेन ऑफ कंप्यूटर। CPU is the brain of computer. Computer का brain किसको बोले जाते हैं? CPU. CPU को computer का brain कहा जाता है। It is printer. When we need to print something on a paper, जब हमें किसी paper पर कुछ print करने की need होती है, तो हम किस device का use करते हैं? Printer का use करते हैं। It is speaker. When we listen any volume sound, loud volume में अगर हमें कुछ sound सुनना होता है, तो किस device का use किया जाता है? Speaker. It is mouse. Mouse is a pointing device. जब हम कुछ computer पर हम operating computer कर रहे हैं, कुछ operate कर रहे हैं, तो यहाँ पर एक turtle के through जो operate हो रहा है, चल रहा होता है, जो work कर रहा होता है, pointing device किसके थ्रू होते हैं? माउस। एंड क्लास, व्हाट इज दिस? इट इज कीबोर्ड। कीबोर्ड लुक लाइक टाइपराइटर। टाइपराइटर देखा है आपने, जिसपे हम टाइपिंग करते हैं। एंड लेटर्स, वर्ड्स एंड सिंबल्स कहाँ पर शो होते हैं? मॉनिटर स्क्रीन पर, उसे क्या बोलते हैं? टाइपराइटर बोलते हैं। देयर आर मेनी कीज, इसमें कीबोर्ड है, इसमें कीबोर्ड है, इसमें कीज लाइक लेटर कीज। लेटर कीज किसे बोलते हैं? ए बी सी डी, ये वाली कीज होती है। नंबर कीज 1 2 3 4, ये सब कीज होती है। एंड सैंपल कीज, फंक्शन कीज, देयर आर मेनी कीज, इसमें बहुत सारी कीज होती है जिसका यूज हम टाइपिंग करने में करते हैं। एंड वो शो कहां पर होती है टाइपिंग? On the screen of monitor. Understand class? Yes. See. Class, it is your worksheet. जो हमने आपको भी study कराई है, आपको भी बताना है कि worksheet कैसे complete होगी. See. A dash is an electronic device. Computer. Is an electronic device. A computer never makes any mistake. एक कंप्यूटर कभी कोई मिस्टेक नहीं करता है। Next, dash look like a television screen. Monitor. Monitor. CPU is known as dash of computer, brain of computer. Very good class. It is also called brain of computer. Next, dash look
राइटर। टाइप राइटर जैसा कौन दिखता है? कीबोर्ड। कीबोर्ड। माउस इज अ डैश डिवाइस, पॉइंटिंग डिवाइस, जिसका पॉइंट कहाँ पर शो होता है? ऑन द स्क्रीन ऑफ मॉनिटर। नेक्स्ट, डैश हेल्प अस टू टेक वर्क ऑन द पेपर। हमें पेपर पर जब कुछ प्रिंट करना होता है तो ये वर्क हम किसके थ्रो करते हैं? प्रिंटर। नेक्स्ट, स्कैनर डैश द डॉक्यूमेंट्स एंड वर्क। स्कैनर डॉक्यूमेंट्स एंड वर्क, जो हमने वर्क किया है एंड जो हमने डॉक्यूमेंट्स रेडी किए हैं उसे क्या करते हैं? स्कैन करते हैं। स्कैनर स्कैन द डॉक्यूमेंट्स एंड वर्क इनटू द कंप्यूटर। डैश इज यूज्ड टू लिसन साउंड। साउंड स्पीकर। वेरी गुड। स्पीकर का यूज कैसे किया जाता है? साउंड सुनने के लिए। नेक्स्ट क्लास यूजेज ऑफ कंप्यूटर। सी दीज चिल्ड्रन, व्हाट आर डूइंग दीज चिल्ड्रन? फर्स्ट प्लेइंग गेम्स। फर्स्ट इज प्लेइंग गेम। ओके, दीज चिल्ड्रन आर प्लेइंग गेम एंड इट इज ड्रॉइंग एंड ड्रॉइंग एंड कलरिंग। 1 प्लस 1 इज इक्वल टू 2। सो व्हाट इज दिस? सॉल्विंग सम। नेक्स्ट, हेडफोन से क्या सुन रही है? व्हाट इज लिसनिंग? द म्यूजिक। लिसनिंग म्यूजिक एंड व्हाट आर डॉक्यूमेंट? एंड टाइपिंग डॉक्यूमेंट। देन क्लास अंडरस्टैंड? So thank you class, I hope you better understand the about of computer. Yes. If you have any queries of about computer, you can ask me. You can ask me if you have any doubt, you have any query about computer, its parts and uses, if you don't understand anything. So thank you class, now we finish our class.